हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर अमरजीत जादौन स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सर्दी खांसी के ट्रीटमेंट के बारे में। इस वीडियो में बात करेंगे सर्दी खांसी में यूज होने वाली प्रमुख 3 टैबलेट के बारे में। वीडियो में जानेंगे इनके यूज, डोज और साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो वीडियो पर अंत तक बने रहिए और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। कफ टैबलेट की बात करूं तो खांसी को रोकने के लिए कफ क्लियर क्यू टैबलेट आता है, जिसमें पैरासीटामोल 325 mg, ब्रोमहेक्सिडिन हाइड्रोक्लोराइड 8 mg, फेनिलेफ्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड 10 mg, गुआफेंसिन 100 mg, क्लोरफेनिरामाइन मेलेट 2 mg में मिलाया गया है। इस टैबलेट को एल्केम लेबोरेटरी द्वारा बनाया गया है। इसके रिटेल प्राइस की बात करूं तो 50 रुपये में 10 टैबलेट का एक स्ट्रिप मिल जाता है। कफ क्लियर क्यू टैबलेट का इस्तेमाल खांसी को ठीक करने के लिए किया जाता है। खांसी में इस टैबलेट का बहुत अच्छा रिजल्ट है। खांसी के अलावा इस टैबलेट का इस्तेमाल बुखार और दर्द को दूर करने के लिए भी किया जाता है, क्योंकि इस टैबलेट में पैरासीटामोल 325 mg मिलाया गया है। इसके डोज की बात करूं तो बड़ों में 1 टैबलेट सुबह तथा 1 टैबलेट शाम को दी जाती है। बात करते हैं जुखाम की टैबलेट के बारे में। अगर खांसी के साथ साथ जुखाम भी है तो टैबलेट एलसेट MT ले सकते हैं। अगर इस नाम से ना मिले तो दूसरी ब्रांड की ले सकते हैं, लेकिन इसका फॉर्मूला सेम होना चाहिए। यह एक एंटी एलर्जिक, एंटी कोल्ड, एंटी अस्थमेटिक यानी एलर्जी, जुखाम और सांस पर असर करती है। अगर किसी व्यक्ति को जुखाम हो गया हो, आँखों से पानी आ रहा हो, छींकें आ रही हों, शरीर में कहीं पर भी खुजली हो रही हो तथा जुखाम के साथ साथ अगर मरीज की सांस भी बढ़ रही हो तो इस टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके कंटेंट्स की बात करूं तो इसमें लीवोसिट्राजिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg तथा मोंटिलुकास्ट सोडियम 10 mg मिलाया गया है। और इसके प्राइस की बात करूं तो इसकी रिटेल प्राइस 165 रुपये है, लेकिन यह एक जेनेरिक मेडिसिन होने के कारण लगभग 100 रुपये की 10 टैबलेट मिल जाती हैं। यह टैबलेट बड़ों में 1 सुबह तथा 1 शाम को दी जाती है। इसी के साथ में एंटीबायोटिक के तौर पर टैबलेट रोनेमॉक्स 250 DT दे सकते हैं। इसमें अमोक्सिलिन 250 mg मिलाया गया है। इसे अबॉट हेल्थ केयर प्राइवेट लिमिटेड द्वारा बनाया जाता है और इसके रिटेल प्राइस की बात करूं तो 27 रुपये में 10 टैबलेट का एक स्ट्रिप मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, यदि किसी को खांसी और जुखाम हो गया है तो इस ट्रीटमेंट को दे सकते हैं। इन तीनों टैबलेट्स को एक साथ में देना होता है। जुखाम खांसी की टैबलेट के साथ में अमोक्सिलिन एंटीबायोटिक लेने से जल्दी आराम मिल जाता है। अगर इसके डोज की बात करूं तो बड़ों में 1 टैबलेट सुबह तथा 1 टैबलेट शाम को दी जाती है। इन तीनों टैबलेट का 3 दिन तक इस्तेमाल करने से खांसी और जुखाम में पूर्णतः आराम मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में। अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल डॉक्टर अमरजीत जादौन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए।